दोस्तों, नदी के किनारे एक बैबून प्रजाति का बंदर खेल रहा होता है। तभी वहां पर शेरनियों का एक झुंड आ जाता है। शेरनी इसके ऊपर हमला करना चाहती है। बबून भी अपनी जान बचाने के लिए एक पेड़ के टीले पर जाकर बैठ जाता है। क्या ये बबून अपनी जान बचा पाएगा? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, शेरनियां भी जिद पर अड़ी हुई हैं और आज ये इस बबून का शिकार करना चाहती हैं। बेचारा बबून थोड़ी देर शेरों से लड़ता है लेकिन जीत नहीं पाता है और नीचे गिर जाता है। जैसे ही यह नीचे गिरता है, इसे शेरनियां मार डालती हैं।